चाचा ने रसोई के सारे केले खा ली, लेकिन फिर भी उनका पेट नहीं भरा। तो उन्होंने बंदर को जोर से डांटा कि और केले लाकर दे। डरकर बंदर ने उन्हें एक बड़ा गुच्छा केले का ला दिया। चाचा ने उन केलों का एक बड़ा केला शेक बनाया और सब पी गए। लेकिन थोड़ी देर बाद वे डकार लेने लगे और पेट पकड़कर कराहने लगे। गुस्से में उन्होंने डंडा उठाया और बंदर के पीछे भागे। बंदर डर कर रोने लगा। और फिर लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।